आज की शॉर्ट वीडियो में हम जानेंगे ताप्ती रिवर के बारे में। यह नदी नर्मदा नदी के बाद दूसरी ऐसी नदी है जो पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है। ताप्ती नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के मुल्ताई से हुआ है। फिर यह सतपुड़ा रेंज के मध्य से पश्चिम की ओर बहती हुई महाराष्ट्र के खानदेश पठार एवं गुजरात में सूरत के मैदान को पार करती हुई खंबात की खाड़ी में गिर जाती है, जो कि अरब सागर में स्थित है। यह नदी पूर्व से पश्चिम की ओर लगभग 724 किलोमीटर की दूरी तय करती है। इस नदी की सहायक नदियों के नाम हैं पूर्णा नदी, गिरना नदी, पंजारा नदी, बोरी नदी और अनर नदी। अगली वीडियो में आपको किस टॉपिक के बारे में जानना है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। ऐसे ही और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें।